गले में खराश और सूखी खांसी हो जाने पर 4-5 ग्राम अदरक पीस लें और उसमें बिना केमिकल वाला लाल या काला गुड़ थोड़ा सा और देसी गाय का थोड़ा सा घी मिला करके खाने से गले की खराश और सूखी खांसी में बहुत शीघ्र आराम मिलता है। यदि गुड़ और घी न खाना चाहें तो शहद के साथ भी अदरक, पिसा हुआ अदरक 2 समय चाटने से गले की खराश और सूखी खांसी में बहुत आराम मिलता है, शीघ्र ठीक होती है। धन्यवाद।